شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي شكرا بسم اللہ الرحمن الرحیم ناظرین سلام علیکم میں علی عباس زیدی اسلامک افیئرز چینل کی جانب سے آپ سب کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں ناظرین پوری ٹیم کی جانب سے ہم آپ سب کو ماہ رجب ماہ شعبان اور ماہ رمضان المبارک کی تبریک پیش کرتے ہیں اور ہم دعا گو ہیں کہ یہ ایام یہ مہینے ہمارے لیے بابرکت ہوں اور ہماری توفیقات میں اضافہ ہوں ناظرین یہ تین مہینے ایسے ہیں کہ جن کو شہر حرام کہا جاتا ہے پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے میں بھی اس مہینے کا بڑا خیال رکھا جاتا تھا اور کوشش یہ کی جاتی تھی کہ زیادہ سے زیادہ عبادات اور اعمال کے ذریعے خدا کے نزدیک ہوں لہٰذا ہماری بھی ذمہ داری ہے کہ اس زمانے میں بھی ہم ان ایام کا فائدہ اٹھائیں لہٰذا ان مہینوں میں ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ ہم زیادہ سے زیادہ اعمال انجام دیں نمازیں پڑھیں عبادات میں مشغول رہیں اور بہت ساری دعائیں بہت سارے اعمال وارد ہوئے ہیں لہٰذا ہم چاہتے ہیں کہ ان میں سے کچھ اعمال ہم آپ کی خدمت میں پیش کریں اس پہ مزید روشنی ڈالنے کے لیے ہمارے ساتھ شہر قم ایران سے موجود مولانا سید علی امیر رضوی صاحب کہ جو ہمیں اس کے بارے میں مزید تفصیلات سے بتائیں گے تو آئیے چلتے ہیں ان کی خدمت میں قبلہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ علیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ حضور ہمارے پاس کچھ سوالات ہیں ماہ رجب کی فضائل اور اعمال کے حوالے سے ہم چاہتے ہیں کہ آپ ان سوالات کے جواب دینے کی زحمت گوارہ کریں سب سے پہلا سوال زیادہ وقت نہ لیتے ہوئے آپ کی خدمت میں یہ ہے کہ ماہ رجب کی فضیلتیں کیا ہیں جی بہت اچھا سوال ہے آپ کا اور چونکہ ماہ مبارک رجب کی آمد ہے لہذا میں عرض کروں آپ کی خدمت میں ماہ رجب کی فضیلت کے تعلق سے کہ سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ ماہ رجب ان چار حرام مہینوں میں سے ہے کہ دور جاہلیت میں بھی کفار و مشرکین اس مہینے میں جنگ کو حرام سمجھتے تھے اس مہینے کی فضیلت میں بہت ساری روایات وارد ہوئی ہیں رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ ماہ رجب خدا کے نزدیک بہت زیادہ بزرگی کا حامل ہے کوئی بھی مہینہ حرمت و فضیلت میں اس کے برابر نہیں ہے اور اس مہینے میں کافروں سے جنگ و جدال کرنا حرام ہے آگے فرمایا آپ نے کہ آگاہ رہو رجب خدا کا مہینہ ہے شعبان میرا مہینہ ہے اور رمضان میری امت کا مہینہ ہے رجب میں ایک روزہ رکھنے والے کو خدا کی عظیم خوشنودی حاصل ہوتی ہے اور وہ غضب الہی سے دور ہو جاتا ہے اور جہنم کے دروازوں میں سے ایک دروازہ اس پر بند ہو جاتا ہے اسی سلسلے میں امام موسیٰ کاظم علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں کہ ماہ رجب میں ایک روزہ رکھنے سے جہنم کی آگ ایک سال کی مسافت تک دور ہو جاتی ہے اور جو شخص اس ماہ میں تین دن کے روزے رکھے تو اس کے لیے جنت واجب ہو جاتی ہے اور اسی طرح آپ ہی کا ارشاد ہے کہ فرماتے ہیں کہ رجب بہشت میں ایک نہر ہے جس کا پانی دودھ سے زیادہ سفید اور شہد سے زیادہ شیریں ہے اور جو شخص اس ماہ میں ایک دن کا روزہ رکھے تو وہ اس نہر سے سیراب کیا جائے گا ماہ رجب کی فضیلت میں امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام سے مروی ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ رجب میری امت کے لیے استغفار کا مہینہ ہے لہٰذا اس مہینے میں زیادہ سے زیادہ استغفار کرو طلب مغفرت کرو کہ خدا بہت بخشنے والا اور مہربان ہے اس مہینے کا دوسرا نام عصب بھی ہے کیونکہ اس مہینے میں میری امت پر خدا کی رحمت برستی ہے لہٰذا اس مہینے میں کثرت سے یہ جملہ کہا کرو استغفر اللہ واسألہ التوبہ میں خدا سے استغفار کرتا ہوں اپنے گناہوں کی معافی چاہتا ہوں اور توبہ کی درخواست کرتا ہوں بہت بہت شکریہ آغا آغا دوسرا سوال کہ اس مہینے کے لیے سب سے اہم عمل جو سب سے امپورٹنٹ عمل ہے وہ کون سا ہے جی ہاں یہ بھی بہت اہم سوال ہے کہ اس مہینے کے لیے سب سے اہم عمل کون سا ہے جہاں تک اگر آپ خود مفاتح الجنان یا دوسری جو دعاؤں کی کتابیں ہیں اس میں آپ دیکھیں ماہ مبارک رجب کے عمل تو اس میں آپ کو دو چیزیں ملیں گی جن کی بہت زیادہ تاکید ہے اور اس سے سمجھ میں آتا ہے کہ یہ دو عمل جو ہیں وہ اس مہینے میں سب سے اہم ہیں ایک یہ کہ سب سے زیادہ تاکید ہوئی ہے اس مہینے میں استغفار کی کہ بندہ اپنے اللہ سے استغفار کرے اپنے گناہوں کی معافی طلب کرے
ज़ाहिर सी बात है, इसलिए कि माह रजब जो है वो दर हकीकत मुकदमा है माह मुबारक रमज़ान का। तो जब एक बंदा अभी से अल्लाह से इस्तिग़फ़ार करना शुरू करेगा और अपने आप को गुनाहों से बख्शवा लेगा, तो माह मुबारक रमज़ान आते आते इस लायक बन जाएगा कि वो अल्लाह की मेहमानी में दाखिल हो सके और अल्लाह के दस्तरखान का मेहमान हो सके। और दूसरा अमल जिसकी बेहद ताकीद हुई है इस महीने के लिए, वह है रोज़ा। कि इबन बाबवे ने मोतबर सनद के साथ सालिम से रवायत की है कि उन्होंने कहा कि मैं रजब के आखिरी दिनों में इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम की खिदमत में हाज़िर हुआ तो हज़रत ने मेरी तरफ़ देखते हुए फ़रमाया कि इस महीने में रोज़ा रखा है। मैंने अर्ज़ किया, फ़र्ज़ंद रसूल, खुदा की कसम नहीं। तो फरमाया कि तुम इस कदर सवाब से महरूम रहे हो कि जिसकी मकदार सिवाए खुदा के कोई नहीं जानता, क्योंकि ये महीना है जिसकी फजीलत तमाम महीनों से ज़्यादा और हुरमत अजीम है, और ख़ुदा ने इसमें रोज़ा रखने वाले का एहतराम अपने ऊपर लाजिम किया है। मैंने अर्ज़ किया, फ़र्ज़ंद रसूल, अगर मैं इसके बाकी दिनों में रोज़ा रखूँ तो क्या मुझे वो सवाब मिल जाएगा? आपने इरशाद फरमाया, सालिम, जो शख्स आखिर रजब में एक रोज़ा रखे तो खुदा उसको मौत की सख्तियों और उसके बाद की हौलनाकी और अजाब कब्र से महफूज रखेगा। जो शख्स आखिर माह में दो रोज़े रखे वो पुले सिरात से आसानी के साथ गुजर जाएगा, और जो आखिर रजब में तीन रोज़े रखे उसे क़यामत में सख्तरीन खौफ, तंगी और हौलनाकी से महफूज रखा जाएगा और उसको जहन्नम की आग से आज़ादी का परवाना आता होगा। लिहाजा इस महीने में रोज़ा रखने की बहुत ज़्यादा फजीलत वारिद हुई है। आगा, एक और अहम सवाल है जो हम आपकी खिदमत में पेश करना चाहते हैं। अक्सर ये होता है कि नाज़रीन भी बेहतर जानते हैं कि कुछ ऐसे अफराद हैं, कुछ ऐसे मोमिनीन हैं कि जो इतनी क़ुव्वत ताकत नहीं रखते या किसी न किसी परेशानी की बिना पे वो माह रजब के वो रोज़े नहीं रख पाते, तो उनके लिए क्या तरीक़ा है कि वो? ये भी बहुत अहम मसला है कि अगर इतना सवाब है माह मुबारक रजब में रोज़ा रखने का और कोई इंसान ऐसा है जो नहीं रख सकता है, किसी भी वजह से मशक्क़त है उसके लिए या ताकत नहीं है उसके अंदर या कोई और मजबूरी है तो नहीं रख सकता, तो क्या करे? देखें, इस्लाम एक ऐसा दीन है कि जो कहीं भी इंसान को डेडलॉक पे नहीं छोड़ता, लाके हमेशा कोई ना कोई रास्ता इंसान के लिए निकालता है, और ऐसा मज़हब है जो इंसान के लिए आसानी चाहता है। लिहाजा एक तरफ से रोज़े का बेहद सवाब बयान किया गया, दूसरी तरफ ये भी बयान किया हमारे मासूमीन ने और उन हस्तियों ने जो हमारे रहबर और रहनुमा हैं कि अगर कोई शख्स रोज़ा रख सकता हो माह मुबारक रजब में तो वो हर रोज़ 100 मरतबा ये तस्बीहात पढ़े तो उसको रोज़ा रखने का सवाब हासिल हो जाएगा। तस्बीह जो है वो मफातिहुल जनान में मौजूद है, मैं एक बार यहाँ पढ़ देता हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, सुबहानल्लाहिल जलील, सुबहाना मन ला यम्बगी तस्बीह इल्ला लह, सुबहानल अज़्ज़ुल अकरम, सुबहान मन लबिसल इज़्ज़ा वहुवा लहू अह। बहुत बहुत शुक्रिया आगा। आगा, इसके अलावा बहुत सारे कॉमन आमाल हैं, यानी बहुत सारे आम आमाल हैं जो किसी भी ख़ास तारीख से जुड़े हुए नहीं हैं, उन आमाल को भी हम चाहते हैं कि आप नाज़रीन के सामने बयान करें। जी हाँ, ये बहुत ही बाफजीलत महीना है, लिहाजा अगर कोई दुआओं की कुतुब की तरफ मुराजा करे, जैसे मफातिहुल जनान है या दूसरी दुआओं की कुतुब हैं, तो उसमें देखेगा कि इस महीने के मुश्तरक आमाल की भी एक तूलानी फहरिस्त है। कुछ आमाल मुश्तरक हैं, कुछ मखसूस हैं। मुश्तरक आमाल वो हैं कि जो किसी ख़ास दिन से मखसूस और तारीख़ से मखसूस नहीं है, लेकिन मखसूस आमाल वो हैं जो ख़ास तारीखों से मखसूस हैं। तो अब इसके अंदर बहुत सारे मुश्तरक आमाल बयान हुए हैं। मफातिहुल जनान अगर कोई उठा के देखे तो उसमें भी उसको मिल जाएंगे। मसलन मफातिहुल जनान में जो आमाल बयान हुए हैं, दुआ वारिद हुई है इमाम ज़ैनुद्दीन अलैहिस्सलाम ने कि ये दुआ आपने मकाम हिजर पे पढ़ी है खाने काबा के पास, जिसकी इब्तदा यहाँ से होती है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, या मन यमलिकु हवाइज़ सालीन। बहुत बेहतरीन दुआ है ये। उसके बाद इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम से एक दुआ मरवी है जो आप हर रोज़ माह मुबारक रजब में तिलावत किया करते थे, कि जिसकी इब्तदा है ख़्वाब अल वाफ़िदून अला गैरिक, यहाँ से शुरू हुई दुआ। इसके अलावा अगर कोई मुराजा करता है तो शेख ने मिसबा में फरमाया कि मौला बिन खुनैस ने इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम से रिवायत की है कि आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि माह रजब में ये दुआ पढ़ा करो, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका सब्र शाकिरीन लक व अमल खाइफीन मिन व यकीन अल आबिदीन लक। बहुत ही खूबसूरत दुआएं, तमाम दुआएं बहुत खूबसूरत हैं।
इस महीने में जो वारिद हुई हैं, और एक एक दुआ को अगर मोमिनीन तर्जुमे के साथ पढ़ेंगे तो बहुत लुत्फ़अंदोज़ होंगे। उसके बाद किताब इकबाल में सैयद इब्ने ताउस ने भी इस दुआ की रवायत की है। इससे ज़ाहिर होता है कि ये जामे तरीन दुआ है और इसे हर वक्त पढ़ा जा सकता है। फिर एक और दुआ भी मुस्तहब है पढ़ना इस माह मुबारक रजब के, जिसकी इब्तदा यहाँ से होती है कि अल्लाहुम्मा या ज़ल मिनन सबिगा वल आला अल वाज़िया वर रहमतिल वासिया। इसके अलावा भी दीगर दुआएं वारिद हुई हैं, और बहरहाल जितनी ज़्यादा इंसान पढ़ सकता है, जिसमें तवज्जो इंसान की बाकी रहे, उसकी कोशिश करनी चाहिए। एक दुआ और है जो इमाम ज़माना अजल्लाह ताला फ़रजहु शरीफ के नाहिए मुक़दसा से उनके वकील शेख कबीर अबू जाफ़र मोहम्मद इबन उस्मान बिन सईद के ज़रिए से तौकी की सूरत में आई है कि ये दुआ हर रोज़ पढ़नी चाहिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा इन्नी असलुका बिमआनी जमीअ मा यदउका बिही वलातु अम्रिक। ये भी बहुत ही अच्छी दुआ है, जिसके अंदर हम उन दुआओं की दरख्वास्त करते हैं मालिक से कि जो उसकी हुज्जतों ने अपने परवरदिगार से तलब की हैं, यानी खुदा में मासूमिन अलैहिस्सलाम ने जो अल्लाह से मांगा है, हमें भी वो सलीका सिखाया है कि हम अपने मालिक से क्या तलब करें। बहुत बहुत शुक्रिया आगा। आगा एक और चीज़ है कि ज़ियारत रजबिया क्या है, इसके हवाले से आप ज़रा इस पर रोशनी डालें कि ज़ियारत जो है क्या होती है। उससे शायद बाज़ लोग वाकिफ ना हों और बाज़ अफराद वाकिफ होंगे। बहुत ही अहम ज़ियारत है ये, और अगर मोमिनीन में से कोई इस वक्त कहीं भी किसी भी इमाम मासूम के हरम में हो और उनके जवार में हो, तो वहाँ पर इस ज़ियारत को ज़रूर पढ़े। ख़ुसूसन ये ज़ियारत अगर कोई इस वक्त माह मुबारक रजब में आठवें इमाम अलैहिस्सलाम के रोज़े पे पहुँचता है और उसे ज़ियारत का शरफ़ हासिल होता है, तो इस ज़ियारत को पढ़े। इसको इमाम ज़माना अजल्लाहु ताला फ़रजहु शरीफ के नायब ख़ास जनाब अबुल क़ासिम हुसैन इब्न रूह या हुसैन इब्न रूह के, जिनके नाम से मरीज़े भी डालते हैं, जिनके तवस्सुत से उनसे ये ज़ियारत नकल हुई है और रिवायत नकल हुई है कि रजब के महीने में आइम्मे ताहिरीन अलैहिस्सलाम में से जिस इमाम की ज़रिए मुबारक पर जाए इंसान, तो उसमें दाखिल होते वक्त ये ज़ियारत पढ़े, जो ज़ियारत रजबिया के उनवान से मशहूर व मारूफ है। और इसकी इब्तदा इस तरह से होती है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अशहदना मशहद औलियाई फ़ी रजब व औजब अलैना मिन हक़्क़िहिम मा क़द वजब। और बहुत बहुत शुक्रिया आगा। और आखिरी सवाल आपकी खिदमत में पेश करना चाहते हैं कि इसमें गालिबन हमने सुना है कि इस महीने में कोई ऐसी दुआ होती है जिसमें मोमिन अपनी दाढ़ी पकड़ के और उसको उस पर अपनी उंगलियां फेरता है और दुआ करता है, ये कौन सी दुआ है और इसमें ये दाढ़ी पकड़ने का अमल और इस पर उंगलियाँ फेरने का अमल ये किस वजह से किया जाता है, इस पर रोशनी डालें आप। जी, ये भी एक अहम और बहुत ही मशहूर दुआ है और बहुत ही खूबसूरत दुआएँ कि जिसके अंदर बंदा अपने मालिक से बड़ी अहम दुआएँ करता है। एक रावी और सहाबी हैं इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम के, मोहम्मद बिन ज़कवान, और उनका लक़ब हो गया था सज्जाद। अब सज्जाद के नाम से इसलिए मारूफ हुए कि उन्होंने इतने सजदे किए और खौफ खुदा में इस कदर रोए कि नाबीना हो गए थे। सैयद इब्ने ताउस ने मोहम्मद बिन ज़कवान से रिवायत की है कि उन्होंने कहा कि मैंने इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम की खिदमत में अर्ज़ किया कि मैं आप पर क़ुरबान हो जाऊँ, ये माह रजब है, मुझे कोई दुआ तालीम कीजिए कि हक़ ताला उसके ज़रिए मुझे फ़ायदा अता फ़रमाए। आपने फ़रमाया कि लिखो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, और रजब के महीने में हर रोज़ सुबह शाम की नमाज के बाद ये दुआ पढ़ा करो, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, या मन अर्जुहु लिकुल खैर व आमन सखतहु इंद कुल शर, या मन युअतिल कसीर बिल क़लील, या मन युअती मन सअलह, या मन युअती मन लम यसअलहु व मन लम यारिफहु تحنن منه ورحمه اعطني بمسالتي اياك جميع خير الدنيا وجميع خير الاخره واصرف عني بمسالتي اياك جميع شر الدنيا وشر الاخره فانه غير منقوص ما اعطيت وزدني من فضلك يا كريم। अब रावी कहते हैं कि उसके बाद इमाम अलैहिस्सलाम ने अपनी रेशे मुबारक को दाहिनी मुट्ठी में लिया और अपनी अंगुष्ट शहादत को हिलाते हुए नहायत गिरियोजारी की हालत में ये दुआ पढ़ी, या ज़ल जलाल वल इकराम, या ज़ल नामाई वल जूद, या ज़ल मन्न वल तौल, हर्रम शैबती अलन्नार।
आगा हम बहुत बहुत शुक्रगुजार हैं कि आपने हमारे इन सवालों के जवाबात दिए, और हम उम्मीद करते हैं कि हमारे नाज़रीन भी मुतमईन होंगे, और इंशाल्लाह अब हम कोशिश करेंगे कि इस पूरे महीने में हम इन तमाम आमाल को बजा लाएं और खुदा बंदे आलम की खुशनुदी हासिल करें। और इसके साथ साथ हम आपके शुक्रगुजार हैं कि आपने ज़हमत गवारा की कि शहर कुम से आपने हमारी दावत कबूल किया और हमारे लिए वक्त निकाला। तो नाज़रीन, वक्त हो चला है, इंशाल्लाह अगली वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु।